क्या सोच रहा है भिड़ू? अपुन तुझे ऐसे ही मार देगा? बाबा इतना भी जालिम नहीं। चल आज तेरा और मेरी गोली का रेस लगाते हैं। बता कितना तेज भाग सकता है तू? मैं 3 तक गिनूंगा। अगर तू मेरी नजर से ओझल हो गया तो आज से तेरी जान तेरी, लेकिन याद रख तेरी टांगों से कई गुना ज्यादा स्पीड इस लोहे की नली से निकली गोली की है। भागना शुरू कर। 1 2 3